बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक पाकिस्तानी शहरी हूँ और ज़िला हमारा रावलपिंडी है, तहसील गुजरहान है। ठीक है, ये मोरों की तकलीफ़ तकरीबन 2 साल से मुझे है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ पर आया, बहुत फ़र्क पड़ा। पहले मैं इलाज कराता रहा हूँ सऊदी अरब में भी और इधर एमएच में भी, फ़र्क नहीं पड़ा। और यहाँ पर आया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह 70% मैं बेहतर महसूस करता हूँ। गर्दन का दर्द था और मोरों का, अल्हम्दुलिल्लाह 70-80% मैं ठीक हूँ। शुक्र है अल्लाह का, सही है। कोई दवाई टीका नहीं कराया, ऐसे हाथों का इलाज है। ठीक है, देसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। सही है, बहुत फ़र्क है।